नमस्कार साथियों, मेरे पास एल्टो कार है 2013 मॉडल। और इस कार के अंदर क्लच वायर की प्रॉब्लम पिछले साल आई थी। मैंने क्लच वायर नहीं डलवा ली तो मैंने सोचा ये प्रॉब्लम हल हो गई। लेकिन ये बारिश का सीज़न, और बारिश के सीज़न में आपको पता है सड़कों पर पानी भरा रहता है, जिसकी वजह से गाड़ी का काफ़ी हिस्सा पानी के अंदर डूबा रहा। कई दिनों तक हमने इसको पानी में चलाया। हुआ ये कि नई क्लच वायर के अंदर भी पानी प्रवेश कर गया, और अब जब भी मैं गियर शिफ्ट करने के लिए क्लच को दबाता हूँ तो ये क्लच जो है एक साउंड क्रिएट करता है, जो ऐसे लगता है कि इसकी अंदर की वायर, क्लच की जो अंदर की वायर है वो बाहर के खोल को स्क्रैच कर रही है, घर्षण कर रही है। तो ये बार बार ये दबाने पर जो साउंड क्रिएट होता है वो उससे ऐसा मन करता है कि क्लच ना दबाएं, गियर सीधे शिफ्ट करने की कोशिश करें। इतना भारी ये गियर हो गया। और इस ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि नई क्लच वायर लगवाने के बाद में भी बंदे को संतुष्टि ना मिले, और बंदा फिर से परेशान कि ये क्लच वायर कितने दिन चलेगी। पहले वाले 3 साल तो मैंने खुद जब से गाड़ी ली है तब से चला रहा था, ये तो अब साउंड कर रही है तो ये तो चलेगी नहीं 6 महीने ही। तो फिर मैंने क्या किया कि 10 नंबर जो कि चाबी है मेरे पास, ये 10 नंबर चाबी को मैंने एक थैली के साथ में बांध दिया और इंजन की तरफ चल पड़ा। तो ये 10 नंबर आपके पास चाहे गोटी हो, गोटी नहीं, ये पाना या चाबी, इन दोनों में से कुछ भी है तो आप जो है इंजन का बोनेट खोलिएगा, और आप ये जो वायर है इस पर मैंने ग्रीस भी किया था, इसको ऑयल भी किया, प्रयास किया कि इसके अंदर वही पहले जैसी स्मूथनेस आ जाए जैसे कि न्यू लगवाई थी जिस दिन, लेकिन नहीं आई। तो अब क्या है कि आपके सामने यहाँ नीचे जो वायर दिखाई दे रही है आपको ब्लैक कलर की, इसी वायर को मैंने यहाँ पे जो बॉडी है उसके साथ में स्क्रू के अंदर अटैच होती है। तो यहाँ पर ये लगभग 45 डिग्री का कोण बनाती है इस जगह पर, ठीक है। 45 से भी ज़्यादा चली जाती है, 70-80 के करीब भी कोण आगे जाके बन जाता है। तो वायर को मुझे लग रहा था कि यहीं से घूमने में प्रॉब्लम आ रही है, तो यहीं शायद साउंड क्रिएट होता हुआ, क्योंकि पहले की वायर यहीं से क्रैक हुई थी। तो मैंने क्या किया कि ये जो स्क्रू है जो मैंने इसके साथ में एक बार वैसे रख रखा है, और मैंने इस स्क्रू को खोल दिया है। अब ये वायर बिल्कुल फ्री हो चुकी है, और इसका ये जो घर्षण है अब उसकी आवाज़ भी बंद हो चुकी है थोड़ा। अब इससे क्या इसका लाइफ भी बढ़ चुका है। आप भी इस तरह से प्रयास कर सकते हैं इससे वायर